घने जंगल में एक बड़ा सा हाथी रहता था। नाम था राजू। सब जानवर उससे डरते थे क्योंकि वो बहुत भारी भरकम था। एक दिन एक छोटी तोते की बच्ची चिंकी उड़ते उड़ते नीचे गिर गई। उसका पंख दुख गया, वो उड़ नहीं पा रही थी। सब जानवर उसे देखकर चले गए, लेकिन राजू हाथी रुका। राजू ने अपनी सूंड से चिंकी को उठाया, पानी पिलाया और उसकी मदद की। कुछ ही देर में चिंकी ठीक हो गई। चिंकी बोली, आज से तुम मेरे सबसे अच्छे दोस्त हो। अब जंगल में जहाँ राजू जाता, चिंकी उसके साथ उड़ती और गाना गाती।